दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का फिर से एक नए वीडियो पर। दोस्तों अगर आप लोग भी इंस्टाग्राम को यूज करते होंगे और फ्रेंड्स इंस्टाग्राम पे रील्स बना करके अपलोड करते होंगे और जैसे फ्रेंड्स आप लोग का रील्स प्ले होता होगा तो आप वहां पर देखते होंगे कि आपके रील्स में एक समस्या देखने को मिलती होगी। आपके रील्स के जो आवाज होते हैं फ्रेंड्स वो डबल सुनाई देती होगी, यानी कि फ्रेंड्स डबल वॉइस सुनाई दे रही होती है। तो फ्रेंड्स इसको कैसे आप लोग ठीक करेंगे? तो दोस्तों इस वीडियोज में मैं आप लोगों को बहुत ही सरल तरीके से वो समस्या का समाधान बताने वाला हूं। तो दोस्तों बने रहिए इस वीडियोज के अंत तक। तो दोस्तों देर न करते हुए मैं आप लोगों को डायरेक्ट इंस्टाग्राम में लिए चलता हूं। तो दोस्तों जैसे ही आप लोग इंस्टाग्राम को ओपन करेंगे तो इंटरफेस बिल्कुल इसी तरीके से खुल करके सामने दिखने लगेगा, जैसा कि आपको मोबाइल का स्क्रीन पर दिख रहा है। तो फ्रेंड्स सबसे ऊपर में आप लोगों को पोस्ट नजर आएगा, उसके बाद फॉलोवर्स नजर आएंगे और फ्रेंड्स फॉलोइंग नजर आएंगे। आपने जितने भी इंस्टाग्राम पे रील्स पोस्ट किए वो सारा का सारा ऊपर में दिखने लगता है और नीचे में फ्रेंड्स वो रील्स दिखाई देते हैं जो आपने अब तक अपलोड कर रखे हैं। लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पर एक समस्या आ रही है कि जैसे ही हम लोग इंस्टाग्राम में कोई रील्स को अपलोड कर रहे हैं तो कुछ इस तरीके का आवाज आप लोगों को सुनने के लिए मिल रहा होगा। नीचे भूत होगा। अच्छा, तो फ्रेंड्स जैसे ही आप लोग रील्स को अपलोड कर रहे होंगे तो ठीक इसी तरीके का आवाज आपको सुनने के लिए मिल रहा होगा, यानी कि फ्रेंड्स डबल वॉइस आप लोगों को सुनने के लिए मिल रहा होगा। तो दोस्तों ये डबल वॉइस जो आ रहे हैं इसको कैसे ठीक करना है, कैसे दूर करना है, अब मैं फ्रेंड्स इसके बारे में आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप बहुत ही सरल तरीके से बताऊंगा दोस्तों, ताकि आप लोग एक बार में सीख जाएंगे और अपने इंस्टाग्राम रील पर जो समस्या आ रही है उसको आप चुटकियों में दूर कर लेंगे। तो दोस्तों अब करना क्या है वो मैं आप लोगों को बताता हूं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि ये जो प्रॉब्लम आ रही है ये इंस्टाग्राम से नहीं आ रही है, बल्कि फ्रेंड्स आपके मोबाइल के सेटिंग से आ रही है। तो चलिए मैं आप लोगों को सेटिंग्स के पास लिए चलता हूं और चलने के बाद फ्रेंड्स वहां पर उस सेटिंग्स को ऑन करके और सारा चीज आपको वहीं पे बता रहा हूं। तो दोस्तों मेरे पास अभी सैमसंग का मोबाइल है और सैमसंग के मोबाइल में वो एप्स, और दोस्तों सैमसंग के मोबाइल में वो सेटिंग किस नाम से आती है मैं आप लोगों को बता रहा हूं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर सेटिंग्स को ओपन कर लेना है और स्क्रॉल करके नीचे आना है। नीचे जैसे ही आएंगे दोस्तों तो आपको यहाँ पर एक एप्स नाम का आइकॉन दिखाई देगा, ऑप्शन दिखाई देगा। तो दोस्तों इसी के ऊपर पहले आप लोगों को क्लिक करना है। फ्रेंड्स आपको बता दूं कि किसी किसी मोबाइल में एप्स मैनेजर के भी नाम से होती है, किसी में मैनेजर के भी नाम से होती है। तो दोस्तों सैमसंग के मोबाइल में यहाँ पर आपको एप्स ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। दोस्तों जैसे ही एप्स के ऊपर क्लिक करेंगे तो सारा का सारा एप्स यहाँ पर खुल करके आपको दिखने लगेगा और फ्रेंड्स कौन सा एप्स कितना एमबी खर्च किए हुए हैं वो सारा यहाँ पर आपको दिखने के लिए मिल जाएगा। तो स्क्रॉल करके नीचे आपको आना है दोस्तों और जहां पर आप लोगों का इंस्टाग्राम का एप्स होगा उसके ऊपर क्लिक करना है। इस तरीके से दोस्तों क्लिक कर लेना है। क्लिक करते हैं फ्रेंड्स ऊपर में आपको नोटिफिकेशन दिखाई देंगे, परमिशन, उसके बाद सेट एज डिफॉल्ट, मोबाइल डाटा, बैटरी, स्टोरेज और मेमोरीज। तो फ्रेंड्स अब आपको यहाँ पर स्टोरेज के ऊपर क्लिक करना है। फ्रेंड्स जैसे ही स्टोरेज के ऊपर क्लिक करेंगे तो अब आपको यहाँ पर चार ऑप्शन दिखाई दे रहे होंगे, एप्स, डाटा, कैचे और टोटल। उसके नीचे दोस्तों आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा क्लियर डाटा, क्लियर कैचे, उसके ऊपर क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को ओके के ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पर दोस्तों मैं आप लोगों को एक बात बता दूं कि क्लियर डाटा और क्लियर कैचे करते वक्त फ्रेंड्स आपका जो इंस्टाग्राम का यूजर आईडी है और पासवर्ड है वो आपको हमेशा याद रखने की जरूरत होती है। फिर से आपको वहां पर दोस्तों आप लोगों को यूजर आईडी और पासवर्ड की जरूरत पड़ती है। और दोस्तों क्लियर डाटा क्लियर कैचे करने के बाद इसको अनइंस्टॉल कर देना है। यहाँ पर आप नीचे देख रहे हैं कि अनइंस्टॉल का एक ऑप्शन दिख रहा है, तो इसके ऊपर क्लिक करना है और ओके के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों बैक आ जाना है और बैक आने के बाद दोस्तों फिर से प्ले स्टोर से आपको इंस्टाग्राम ऐप्स को इंस्टॉल कर लेना है। और दोस्तों इंस्टाग्राम इंस्टॉल हो जाने के बाद इसको फिर से ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद दोस्तों कुछ इंटरफेस इस तरीके से खुल करके सामने आएगा। आप यहाँ पर देख रहे हैं लॉगिन का भी ऑप्शन दिख रहा है। हो सकता है कि आप लोगों को यूजर आईडी और पासवर्ड का भी ऑप्शन दिखे, तो वहाँ पर यूजर आईडी पासवर्ड देख करके ओपन कर लेंगे। तो इस तरीके से दोस्तों फिर से आप लोगों को इंस्टाग्राम को ओपन कर लेना है यूजर आईडी पासवर्ड दे करके।
या ईमेल से डायरेक्ट ओपन हो जाते हैं किसी किसी मोबाइल में फ्रेंड्स। तो ओपन करने के बाद अब आप लोगों को यहाँ पर कोई भी रील्स को प्ले करना है और देखना है कि वो जो समस्या आ रही थी वो अब आ रही है या नहीं आ रही है। तो चलिए मैं यहाँ पर कोई रील्स को एक ओपन करता हूँ। सुना है बहुत पढ़े लिखे हो। तो देखा दोस्तों किस तरीके से आपकी जो समस्या आ रही थी, आपके रील्स में जो डबल वॉइस आ रही थी, वो किस तरीके से चुटकियों में दूर हो गई। तो दोस्तों देखा आपने कितनी सरल तरीके से मैंने वो समस्या का समाधान बताया इस वीडियो में फ्रेंड्स। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि ये वीडियो आप लोगों को काफी इंपॉर्टेंट लगी होगी। तो प्लीज दोस्तों इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और फ्रेंड्स अभी तक आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज कर लो यार सब्सक्राइब। आप ही लोग के लिए काफी मेहनत करके वीडियोज बनाता हूँ। तो मिलते हैं दोस्तों आप लोगों से अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।